हाय गाइस, यू आर वाचिंग फार्मेसी तैयब ऑफिशियल यूट्यूब चैनल एंड आई एम फार्मासिस्ट तैयब। तो आज एक नया हेल्थ टॉपिक लेके आए हैं, हेल्थ इशू टॉपिक आपके लिए लेके आए हैं जी। इसके बारे में आपको बताएंगे। जैसे कि आपने थंबनेल पढ़ लिया होगा, सर्दियां आने वाली या आ चुकी हैं, तो आपको जो कफ होती है कितनी तरह की होती है? दो तरह की, एक ड्राई कफ, एक वेट कफ। इन दोनों के बारे में पढ़ेंगे, इनका फर्क पढ़ेंगे, इसकी रेमेडी पढ़ेंगे और ये भी आपको बताऊंगा एंड पे कि आपने डॉक्टर के पास कब जाना है या क्यों जाना है। पहले आ जाए जी, इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं जी कि ड्राई कफ या वेट कफ में क्या फर्क है। ड्राई का मतलब ये है कि इसके अंदर म्यूकस नहीं आ रहा होता, प्रोडक्टिव नहीं होती, यानी आपको जो है वो बलगम नहीं आ रही होता क्या है कि गले के अंदर खराश महसूस होती है, जैसे कि कुछ गले के अंदर अटका हुआ है, ठीक है। तो और फीलिंग कैसी होती है? टिकली या हिकिंग, यानी हिचकी टाइप होती है कि जब एक दफा खांसी आएगी तो फिर बार बार आती चली जाएगी, ठीक है। ये हमारे पास है ड्राई कफ। ये होती किस वजह से है? एलर्जी, किसी भी चीज, मौसमी एलर्जी की वजह से, या एज्मा के अंदर जो खांसी होती है वो हमारे पास ड्राई कफ होती है जी। अब चलते हैं वेट कफ की तरफ। वेट नाम से जाहिर है, गीली मतलब म्यूकस होगा, प्रोडक्टिव यानी कि म्यूकस आएगा। इसके अंदर होता क्या है हमारे पास कि म्यूकस प्रोड्यूस होता है बहुत ज्यादा और बॉडी अपने आप को इन्फेक्शन से फ्री कर रही होती है, यानी अपनी इन्फेक्शन को बाहर फेंक रही होती है। तो इस खांसी को हम कहते हैं वेट कफ। अब इन दोनों के ट्रीटमेंट में क्या फ़र्क है जी? ड्राई कफ के अंदर हमने हनी यूज़ करना है। थोड़ा सा वार्म वाटर ले लें, 1 चम्मच हनी डाल लें, या दूध स्या प्लस मलट्ठी या दूध स्या का शरबत ले लें, वो वार्म वाटर के अंदर डाल लें, उसको हल्की हल्की सिप के साथ पिए ताकि गले की खराश ख़त्म हो। ड्राई कफ की बात कर रहे हैं हम। इसके अलावा दूसरा, आप स्टीम ले सकते हैं कि भाप लें, चाहे किसी बर्तन के अंदर पानी उबाल के भाप ले लें, या अगर आप शॉवर वगैरह ले रहे हैं इस तरह वार्म, तो वहाँ से भी भाप आप अंदर खींच सकते हैं आप। उससे होगा क्या कि आपका गला भी वेट हो जाएगा, इरिटेशन आपको बार बार नहीं होगी, खांसी बार बार नहीं आएगी स्टीम लेने से, और दूसरा आपका एयरवे और लंग्स भी हो जाएगा। तीसरा आपने ये करना है कि अपने कमरे के अंदर ह्यूमिडिफायर चला देना है कि नमी होनी चाहिए आपके कमरे के अंदर, हवा कम नहीं होनी चाहिए। अगर ह्यूमिडिफायर आपके कमरे के अंदर नहीं लगा हुआ तो आप एक प्याला बाउल पानी का लें, उसको रात सोते हुए कहीं भी अपने कमरे पे रख दें, वो हवा के अंदर जो नमी की कमी होगी उसको पूरा कर देगा। रोज़ बदल दिया करें। तो ये 3 काम आप कर सकते हैं ड्राई काम में। अगर वेट की बात करूं तो सबसे पहला और मेन काम यह है कि हमने म्यूकस को निकालना है, ठीक है। उसके लिए आप क्या करेंगे? एक्सपेक्टोरेंट लेंगे, गोइनाफिन या इस तरह की कोई दूसरी मेडिसिन जो हमारा क्या करे, म्यूकस को निकालने में मदद दे, ठीक है। फिर आप ब्रोथ यानी किसी भी चीज़ का शोरबा, यखनी इस्तेमाल कर सकते हैं वेट कफ के अंदर कि ताकि आपकी बलगम जो है वो गाढ़ी हो और निकल जाए। तीसरा, स्टीम भी इसके अंदर बड़ी अच्छी है। स्टीम से क्या होगा कि आपके जो एयरवे और लंग्स है वो दोनों वेट रहेंगे और आपको खांसी करने में आसानी होगी, बलगम बाहर लाने में आपको आसानी होगी। लेकिन एक जो बड़ा फर्क आपने समझना है, या मैं आपको कह रहा हूं कि वेट के अंदर एक्सपेक्टोरेंट तो आपने लेने हैं, सप्रेसेंट नहीं लेने। ड्राई के अंदर आप सप्रेसेंट ले सकते हैं, कोई ऐसा खांसी का सिरप लें जो खांसी को कम करे। तो ड्राई के अंदर आपने सप्रेसेंट ले सकते हैं, लेकिन वेट के अंदर आपने एक्सपेक्टोरेंट लेने, सप्रेसेंट नहीं लेने। अगर आप खांसी को रोकेंगे, वो तो बलगम निकालनी है हमने, म्यूकस निकालना है, तो आप मुसीबत में आ जाएंगे। सो यहाँ आपको मेडिसिन का फर्क समझ आ गया। लास्ट बट नॉट लीस्ट, कि आपने डॉक्टर के पास कब जाना है। 3 हफ्ते से ज़्यादा जो ये मैंने नेचुरल ट्रीटमेंट बताए हैं, ये करने पे भी आपकी खांसी ख़त्म ना हो तो आप डॉक्टर के पास विजिट करें। नंबर 2, आपकी जो है वो खांसी के अंदर या म्यूकस के अंदर ब्लड आना शुरू हो जाए तो आप डॉक्टर को विजिट करें। हाई कफ के साथ अगर आपको हाई फीवर भी हो रहा है तो फिर भी आप 3 हफ्ते यानी ये नेचर करें, उसके बाद डॉक्टर को विजिट करें। तो उम्मीद है आपको ड्राई कफ और वेट कफ में समझ आ गया होगा। इसी तरह की हेल्थ इशू सिंपल लैंग्वेज के अंदर और सिंपल अंडरस्टैंडिंग के साथ आम आवाम के लिए वीडियो रिकॉर्ड की जा रही है, ताकि क्योंकि बीमारी का इलाज इल्म से शुरू होता है। अगर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन होगी तो आपको कोई भागने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और आप यानी अगर आप ये नॉलेज आपने सीख ली, आपकी आधी बीमारी कवर हो गई है। अगर आपको है या फ्यूचर में होगी तो आपकी आधी बीमारी तो यहाँ से कवर होगी, बाकी आपको नेक्स्ट पता है कि क्या करना है। सो थैंक यू वेरी मच, लव यू सो मच। इस तरह के वीडियो देखते रहें और वीडियो को लाइक भी किया करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी किया करें और सब्सक्राइब द चैनल।